स्टॉकहोल्म पास वॉशिंगटन क्रिसमस के दिन करने की कोशिश वाले ड्राइवरों को बहुत ज़्यादा बर्फबारी, ट्रैफिक और सफरी पाबंदियों का सामना करना पड़ा। ये वो वक़्त था जब ऑल व्हील ड्राइवर के अलावा तमाम गाड़ियों पर ज़ंजीरों की ज़रूरत थी। हुकाम ने सड़क से बड़ी गाड़ियों को भी रोक दिया। एक मौके पर हादसे के लिए पूरी मशरक़ी सिमत को बंद कर दिया गया, लेकिन हुकाम ने फौरी तौर पर सड़क को साफ़ कर दिया था ताकि मुश्किल मौसम में ट्रैफिक को आहिस्ता जारी रखा जा सके। आपको जो है वॉशिंगटन स्नोकोमी पास से जो है फुटेज दिखा रहे हैं इस वीडियो में। इस दौरान जो है अफरा तफरी की फुटेज जो है, स्नो बहुत बड़ी डेंजरस स्नो की फुटेज जो है आप देख सकते हैं इस वीडियो में। आपको वॉशिंगटन स्नोकोमी पास से बेहतर स्नो के हवाले से जो अपडेट करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल करें और महफूज तरीके से जो है सफ़र को यकीनी बनाएं। थैंक यू। वॉच द वीडियो।